सला तू अला नबी जी ही अम्माबाद एजुल जलाल हुरमते अर्जी की खैर हो फैला है क्यों फिजाओं में बारूद का धुआं कुछ मार के हैं जारी तेरी कायनात में जख्मी कबूतरों के परों में अभी है जहा जनाब सदरे मोहतरम उलमाए जी एहताम मुतमक्न हाय मसंद अदालत अरबाब फिक्र दानिश आज नसीबा यावरी के हम सरदार दर पे हाजिर हैं सरदार माहौल में बैठे हैं सरदार समाते सरदार कलम सरदार कलाम और मौजु कलाम मौजुओं का सरदार है ये सरदार भी है और सिरदार भी है जरूरत वक्त है लम्हा फिक्रिया है कि जरखेज जमीन अजीम कौम फिर जवाल क्यों सदरे आली वकार ये ज़मीन ज़मीन क्यों ना हो इसने कदम चूमे हैं मुस्तफ़ा के इसे मोहब्बत जमात, जमात अली शाह साहिब ने फरमाई है इसे फिदाकारी और पहला ताज़दारे ताजदारा ने सिखाई है सदर अली बकार जमीन जरखेज जमीन क्यों ना हो इसकी जरखेजियों में अदब सर अहमद शामिल हैं, इकबाल शामिल हैं, और इसकी बेमिसाल क्यादत पीर सियाल लजपाल की लजपालियों से सजी हुई है और हजूर कमर इस्लाम की कमर पारिया शामिल हैं, और कयादत बेमिसाल मोहम्मद अली जिना शामिल ज़मीन क्यों ना हो इसकी जरखेजियों शामिल हैं शबाब गले राना की कुर्बानियां शामिल है फिर यह जमीन ऐसी जरखेजेजियों की काय जर्रेजियों का जहान जरे सरापा है ऐसी जरखेज़ जमीन जर उगलते खिलियान इसमें है। की कान इसमें है चार मौसमों का हसीन संगम इसमें है मौजूद है जरखेजमीन जर की, की सलाहियतों का आसमान इसमें मौजूद है सदरे आली वकार ऐसी जरखेजमीन अजीम कौम फिर जवाल क्यों जनाबे वाला ज़मीन जरखेज़ हो भी किसान ही बेदयान हो तो जमीन की जरखेजियां जमीन में दफन होकर रह जाती हैं हमें तो जमीन भी अता हुई ने कौम भी मुजस्सर आए और गुम्बदे खजरा से तो करम नवाजियों की हद हो गई रेमतों की बर्खा राम पर बरसी कायदे आजम मोहम्मद अली जिना ने फरमाया था लोगो सुन लो पाकिस्तान हमें मिल गया है मकीने गुम्बद खजरा की बेपाया कर्म नवाजियों से अब हमारे कंधों पर इसकी जिम्मेदारी अजीम है कि के निजाम बनाए मकीने गुंबद खजरा की आंखें ठंडी करें सदर आली वकार में कुरान मजीद फुरकान हमीद के अनवारात और आग से नूर कुशीदा करते हुए आपकी समातों की नजर करना चाहता हूं आउजबिल्लामन शैतान रजीम व तरबल्ला मसलन करियतन आमिन तम मुतम इन्नत यातिहा रिस्कूहा राजा दम इनकुल्ली اللَّهِ اللَّهُ तो था पुर तो था यिया तो, था, तो दरخेस दरخेस था, फिर रिजकू हा, हा रातों की बारिश बरसी हर हर तरफ से हर हर पहलू से फिर हमने क्या किया फरत बे अनुमिल्ला उस नजरिया हकीकी की तकफीर कर दी उस मकसद तकलीक से मुंह फेर लिया हमने इस्लाम को बालाए ताक रख दिया फिर 75 साल एक तारीखे पुरसोज हुए 75 साल कसम पुरसी की दास्तान बंद कर रह गई 75 साल क्या हमने सुख पा लिया फर्द फर्द परेशान आंगन आंगन बेचैन हर दिन दुख हर साल बेहाल जरखे जमीन अजीम कौम फिर जवाल सदरे आली वकार जवाल की ये रात छट सकती है आंगन आंगन बहार बहार हो सकता है लफि वल सम वाके हो सकता है कर्म हमारा मुंतजर है औज हमारा मुंतजर है हमने ही मकीने गुमबद खजरा की आंखें ठंडी करनी है वक्त है अब भी के ले आए अब्दुल कासिम वो क्या भूला जो पलट शाम को घर जाता है पचहत्तर साल की तारीख है मरसिया सराय को छोड़िए आओ उस छाओ तले जहां से ये छाओ मिली है आओ मदीना सानी की ताबीर के लिए जिसके लिए ये जरखेजियां मुझे सर आई है यती हूं ना फिल अर्द खत्म हो सकता है शराब चट सकता है गर्दाब हम सकता है सरदार पे बैठने वालों सरदार कायन सलाम के दर के सिवा कोई दर नहीं है कोई हल नहीं है तो फिर मैं क्यों, तो फिर मैं क्यों ना कहूंगा अलात अला, अला बिनाए के तमाम जरखेजियां अताए मुस्तफ़ा हैं और तमाम अजमतें निगाहे मुस्तफ़ा हैं और राज तहफ सिर्फ निजाम मुस्तफ़ा में है वाल आपकी समातों का शुक्रिया Our next speaker.